अरे यार, गर्मियों का सीजन आ गया तो चलो हमारे उस जुगाड़ को बाहर निकालते हैं जिसको हमने पक्षियों के लिए बनाया था। इस जुगाड़ को मैंने एक पीपे को काट करके बनाया था, क्योंकि गर्मी के मौसम में हमें तो खाना और पीना टाइम से मिल जाता है, लेकिन इन पक्षियों को बिल्कुल भी नहीं मिल पाता। इसके चारों तरफ 4 प्लेटें लगी हुई हैं जिन पर हम पक्षियों के लिए दाना डाल सकते हैं, जैसे गेहूं, मक्का, चावल और रोटी। और अब इसको हमारे घर के आसपास टांग करके इसके अंदर पानी भर देना है। ओ शिट यार, इसको मैंने इतना मजबूत नहीं बांधा था इसलिए गिर गया, लेकिन इस बार इसको मैंने बहुत मजबूती से बांध दिया है। तो अब पक्षी भी हमारे साथ साथ गर्मियों का मजा ले सकते हैं।